फ्रेंड्स, आपका ओला S1 प्रो स्कूटर में डिस्क ब्रेक से नॉइज़ आ रहा है, तो आप इसको हटा सकते हैं। अब क्या करना है, आपको कोई मैकेनिक के पास जाना नहीं चाहिए। आपको क्या करना है, देखिए, आप ये रस मास होता है, आपको ख़रीदना है। मैं इस रस मास को ख़रीदा था मेरे मारुति स्विफ्ट कार के लिए। आप दूसरे कंपनी वाले का रस्ट रिमूवर वाला लिक्विड आप भी खरीद सकते हैं। सो ये क्या करता है, देखिए, ये रस्ट मास आपको ये काम करता है। आपका कोई नट बोल्ट टाइट हो गया तो लूजन करने के लिए भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये लुब्रिकेट्स करने के लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं, और क्लीन करने के लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं। आपका जो डिस्क ब्रेक से जो नॉइज़ आ रहा है, ये उसमें कोई मिट्टी वगैरह लग गया है, इसलिए इसमें साउंड आ रहा है। तो आपको क्या करना है, इस रस मास्क को आप यूज़ करके ये नॉइज़ को पूरा हटा सकते हो। जैसे कि आपको रिमूव करना है, तो खोलना है। खोलने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर एक नज़ल दिया गया है। ये नज़ल को आपको प्रेस करना है, ठीक है। सो इसको क्या करना है, इसमें एक छोटा सा पाइप दिया है। ये छोटा सा पाइप दिया है। ये पाइप को इस कैप के जो टॉप पोर्शन है उसमें लगाना है, ठीक है, इसमें लगाना है। ये जो रस मास है, इसमें आप इसका जो कैप है, कैप में आप लगा दीजिए ये छोटा सा पाइप। लगाने के बाद आपको क्या करना है, जो आप देख पाते हैं जो डिस्क पैड है, वो जो डिस्क पैड के ऊपर आपको इस रस मास का जो लिक्विड है उसको डाल दीजिए और स्प्रे कर दीजिए। तो दोनों साइड में अच्छी तरह आप स्प्रे कर दीजिए, और कुछ टाइम का और उसमें जो डिस्क ब्रेक में लगा होगा पैड में जो मिट्टी वगैरह कुछ लगा होगा, वो उसको क्या कर देगा, क्लीन कर देगा। उसके बाद आपका जो डिस्क ब्रेक से जो नॉइज़ साउंड आ रहा था वो तुरंत गायब हो जाएगा। आपको अच्छी तरह दोनों साइड में लगाना है।